बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई एम डॉक्टर मोहम्मद जमान अशरफ। आई वेलकम यू ऑल इन बेसिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। वी हैव डिस्कस्ड नॉमनक्लेचर ऑफ ऑल द फंक्शनल ग्रुप्स इन अवर प्रीवियस लेक्चर्स। टुडे आई स्टार्ट the bonding in organic compounds. Organic compounds, we know that compounds of carbon and their derivatives, they are organic compounds. So carbon is the center atom. Carbon, it is present in group number 4. So it means it possesses 4 valence electrons. So if we define ionic bond, the bond, it is formed by transference of electrons from one atom to another. Iska matlab ye hua, if carbon, it forms ionic bond, pehli condition ye hai, ya to ye 4 electrons de de, ya ye 4 electrons le le. So it's difficult to donate 4 electrons or to accept 4 electrons. That's why organic compounds, they contain covalent bond. Covalent bond is formed by sharing of electrons. For carbon, it's very easy to share 4 of its electrons with 4 different atoms, or 4 carbon atoms, or 4 hydrogen atoms, and form covalent bonds. So before I discuss the bonding in details, first the structure of atom. We have a nucleus in the center, where nucleons, protons and neutrons, they are present in the nucleus, and electrons, they revolve in the shells around the nucleus. So these are circular paths where electrons, they revolve. But these are not actually circular paths, they are elliptical paths in which these electrons, they revolve around the nucleus. And the valence electrons, they involve in the formation of bonds. Either they are transferred to another atom or they are shared with some other atoms. So agar आप इन इलेक्ट्रॉन्स को पार्टिकल्स 100% कंसिडर करेंगे, देन यू आर अनएबल टू अंडरस्टैंड मैनी प्रॉपर्टीज ऑफ दिस इलेक्ट्रॉन्स. सो इलेक्ट्रॉन्स, दे हैव सम प्रॉपर्टीज ऑफ वेव्स. ओके, सो इफ दे हैव सम प्रॉपर्टीज ऑफ वेव्स लाइक दैट, देन कंसिडर दीज इलेक्ट्रॉन्स, दे आर वेव्स. एंड श्रोडिंगर, Schrodinger, he gave a wave equation to describe properties of these electron waves around the nucleus. So when we solve the Schrodinger wave equation, we have a series of orbitals around the nucleus. So orbital is a space around the nucleus where probability of finding electrons is maximum. आप ये कह सकते हैं ये वो जगह हैं nucleus के around जहाँ electrons जो है वो electrons के पाए जाने के chances maximum हैं, और इन्हीं जगहों में वो revolve कर रहे होते हैं around the nucleus. अब ये जो orbital है, मे बी एस पी डी एंड एफ, अभी हम इनको एक्सप्लेन करते हैं. जब आप श्रोडिंगर वेव इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो यू हैव सर्टन न्यूमेरिकल वैल्यूज, एंड दीज न्यूमेरिकल वैल्यूज दे आर कॉल्ड क्वांटम नंबर्स. So these quantum numbers, they describe the wave-like properties of electrons.
First one is principle quantum number. Principal quantum number denotes with n. Its value 1, 2, 3 and so on. And they describe the shell number of electrons around the nucleus where electrons they revolve. Okay. So it may be hum inko jo hai wo in our basic chemistry books hum inko K, L, M se bhi jo hai wo denotes karte the. Second one is azimuthal quantum number. It denoted by letter L. So this azimuthal quantum number, it describes shape of the orbital subshell. Okay, so this is N is the shell, and this azimuthal quantum number, it describes the subshell. So it describes the shape of the orbital. The orbital ki shape kis tarah ki hai. Agar iski jo value hai, suppose if its value is 0, then it is s orbital. If its value is 1, then we have p orbital. If its value is 2, then we have d orbital, and so on. N minus 1 tak iski values jo hai wo, n minus 1 tak iski value jo hai wo jayegi. So the third one is magnetic quantum number. So magnetic quantum number, actually it describes the orientation of orbital in the space. Hum isko jo hai wo, in other words, we can say that this magnetic quantum number, it describes the azimuthal component of the orbital in space. To isko jo denote karte hain wo m l. So it means ke ye jo magnetic quantum number hai, ye actually jo hai wo l ko hi jo iski space mein orientation hai isko describe kar raha hoga. For example, if its value is suppose l ki value se iski value aap derive karenge, aur its ki jo value hai wo positive l to नेगेटिव एल तक जो है वो है, और इंक्लूडिंग जीरो. फॉर एग्जांपल, अगर जो है वो आपके पास, इफ यू हैव दिस एल इज इक्वल टू 1, देन दस और इस मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, जब आप इसको जो है वो डिफाइन करेंगे और स्पेस में इसकी ओरिएंटेशन इस ऑर्बिटर की देखेंगे, देन यू हैव प्लस 1, 0, माइनस 1. इस तरह 3 पॉसिबिलिटीज हो सकती है. इफ यू हैव एल की वैल्यू 0, देन ओनली 1 ओरिएंटेशन, और वो जो है वो स्फेरिकल फॉर एस ऑर्बिटर जो है वो होगी. अब इफ एल एल इज इक्वल टू 1, देन वी हैव 3 ओरिएंटेशन फॉर मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, और ये जो 3 ओरिएंटेशन है, इसका मतलब है कि आपके पास जो पी ऑर्बिटल की ओरिएंटेशन है वो 3 होंगी. इसलिए आप जो है वो पी एक्स, पी वाई, पी जी जो है वो लिख सकते हैं, लिखते हैं कि जी पी ऑर्बिटल इट हैज 3 स्पेशियल ओरिएंटेशन अराउंड द न्यूक्लियस, और उनको आप जब डिस्क्राइब करते हैं, देन यू हैव लाइक दैट, यू हैव लाइक दैट, एंड यू हैव लाइक दैट. ओके, सो इट मे बी जी आर एक्स आर वाई, 3 एक्सिस. ओके, सो दिस वैल्यू 1, इट डिनोट्स दैट वी हैव 3 ओरिएंटेशन ऑफ दिस पी ऑर्बिटल इन स्पेस, एंड दीज 3 ऑर्बिटल्स दे हैव सेम एनर्जी. सो दैट्स व्हाई दीज 3 ऑर्बिटल पी एक्स, पी वाई एंड पी जी, दे आर नोन एज डीजेनरेट ऑर्बिटल. दीज आर degenerate orbitals px, py and pz
in which all these three orbitals they have same energy. Agar farz karein iski value jo hai wo l ki value suppose it is 2, to wo d orbital hoga aur us d orbital ke liye aapke paas jo hai wo plus 2 plus 1 0 minus 1 minus 2. It means 5 orientation for d orbitals aapke paas jo hai wo ye l se jo hai wo aap nikal lenge. So magnetic quantum number, it describes the orientation of your orbital in space or around the nucleus in which electrons they revolve. Kisi bhi, and the last one is spin quantum number. So spin quantum number denotes by s, and it has only two wild values, either plus half or minus half. It means किसी भी एक ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन जो है वो उसकी स्पिन जो है वो या प्लस हाफ होगी या माइनस हाफ होगी, और अगर दो इलेक्ट्रॉन उसमें होंगे तो दोनों के स्पिन जो है वो अपोजिट होगी. देन यू हैव एनी ऑर्बिटल, सपोज वी हैव एस ऑर्बिटल, first one 1s, then if you have 2s it is larger than 1s, and here we have 1s suppose. So this is 2s, this is 1s, and 2s is larger than 1s, it is higher in energy as compared to 1s, and here a spherical node is present. So what is note? Note in kisi bhi orbital mein ek aisi jagah hai where electron density is zero. So probability of finding electron in nodal area is minimum or zero. Kisi bhi orbital mein जितने ज़्यादा नोड होंगे वो डिटरमिन करेंगे इस ऑर्बिटल की एनर्जी कितनी है. इसका मतलब है लोअर एनर्जी वन एस ऑर्बिटल इट हैज़ ज़ीरो नोड, सो इट्स एनर्जी इज मिनिमम. एंड देन व्हेन यू मूव अवे फ्रॉम न्यूक्लियस देन नोड्स आर इंक्रीज्ड, एनर्जी इज इंक्रीज्ड. उन ऑर्बिटल्स में अगर इलेक्ट्रॉन्स होंगे देन दे आर प्रेजेंट इन हाई एनर्जी ऑर्बिटल्स एज कम्पेयर टू 1s एंड 2s. अगर आप जो है वो p ऑर्बिटल की बात करें देन वी हैव थ्री डायरेक्शंस लाइक दैट आर लाइक दैट, और अगर ये जो है वो x y एंड z, ये z है, यहां x है, यहां y. सो हेयर दिस इज नोडल So these three p orbitals they are mutually perpendicular to each other, and here is nodal area which is present between these two planes. Okay, so it means when you move from 1s to 2s and 2s to 2p and then so on, then nodes are increased, energy of orbitals is also increased. जब आप जो है वो कभी ऑर्बिटल्स को देखें, सपोज आपके पास एस ऑर्बिटल है, कभी पॉजिटिव चार्ज आप देखते हैं, और यू हैव पी ऑर्बिटल है, कभी इस तरह आप पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज देखते हैं. सो चार्ज ऑन एन ऑर्बिटल, ये जो आपके पास है दिस डज नॉट मीन एनी चार्ज वन आर टू, दिस इज एक्चुअली जो है वो वैल्यू ऑफ वेव फंक्शन. उस रीजन में वो वेव फंक्शन की वैल्यू है, और जब आप जो है वो प्रोबेबिलिटी निकालते हैं देन वी नो दैट प्रोबेबिलिटी इज इक्वल टू स्क्वेयर ऑफ द वेव फंक्शन. तो अगर वो पॉजिटिव वैल्यू होगी या नेगेटिव वैल्यू होगी तो अल्टीमेटली आपके पास एंड रिजल्ट एक पॉजिटिव वैल्यू होगी जो इंडिकेट करेगा यहां इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं. भले वो नेगेटिव वैल्यू हो या पॉजिटिव वैल्यू हो, दिस नेगेटिव आर पॉजिटिव वैल्यू डज नॉट मीन चार्ज ऑन दैट ऑर्बिटल. इट एक्चुअली मीन्स दैट
वो मीन वैल्यू ऑफ वेव फंक्शन एंड देन वी कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स देयर देन यू टेक द स्क्वायर ऑफ दैट वैल्यू एंड स्क्वायर ऑफ नेगेटिव और पॉजिटिव वैल्यू इट विल बी पॉजिटिव ऑलवेज. सो वी हैव इफ वी डिस्ट्रीब्यूट इलेक्ट्रॉन्स इन दीज ऑर्बिटल्स वी हैव सपोज हाइड्रोजन. So hydrogen only one orbital, 1s1. If you have lithium, suppose lithium, then we have 1s2 and 2s. If you have boron, then you have 1s2, okay, 2s2, this is 2p, 2px, 2py, 2pz. आप इनको कोई भी नाम दे सकते हैं. ऑल दीज आर डीजेनरेट ऑर्बिटल्स, दे हैव सेम एनर्जी. और ये थ्री क्यों है, ऑलरेडी वी हैव एक्सप्लेन when we solve the magnetic quantum number, तो इसकी थ्री ओरिएंटेशन थी. तो इस तरह आप इनको जो है वो लिख सकते हैं. If you have carbon, for example, we have carbon, then we have 1s2, then we have 2s2, distribution of electrons. So this is valence orbital of this carbon. So 2s, 2 electrons, and here we have 2px, 2py, and 2pz. अगर इसी तरह आप जो है वो ये सेम रहेगा, ये एनर्जी इस तरफ जो है वो एनर्जी इंक्रीज हो रही है. द लोएस्ट एनर्जी 1s एंड देन 2s एंड देन 2p, और फिर इससे आप ऑनवर्ड जो है वो जा सकते हैं. इफ़ यू हैव नाइट्रोजन, फॉर नाइट्रोजन दिस इज दिस रिमेन सेम, 1s2, 2s2, एंड इन केस ऑफ यू हैव 2p3, 2px, 2py एंड 2pz. और ऑक्सीजन के केस में ये जो है वो, अगर मैं बाकी ना लिखूं तो ऑक्सीजन दिस इज फॉर ऑक्सीजन 2px, 2py, 2pz. सो व्हेन वी डिस्ट्रीब्यूट इलेक्ट्रॉन्स इन ऑर्बिटल्स देन वी कैन सी दैट नो टू इलेक्ट्रॉन्स इन एन ऑर्बिटल दे हैव सेम स्पिन. सो द पॉली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल it describe this. No two electrons in an orbital 1s or 2s have same value of all quantum numbers. This is Pauli exclusion principle. In an orbital the two electrons they must have opposite spin. So it means they have different value of spin quantum number. This is Pauli exclusion principle. No two electrons in an orbital, they have same value of all the quantum numbers. And then the second rule which we follow in the distribution of these electrons is Hund's rule. So Hund's rule, it describes the distribution of electrons. तो इफ़ यू हैव, यहाँ आप जो है वो कार्बन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के केस में मैं आपको इस हुंड्स रूल को जो है वो इजीली जो है वो डिस्क्राइब कर दूंगा. इफ़ टू इलेक्ट्रॉन्स दे आर अवेलेबल डीजनरेट ऑर्बिटल्स टू ऑक्यूपाई इन दीज डीजनरेट ऑर्बिटल्स इलेक्ट्रॉन्स दे ऑक्यूपाई सेपरेट ऑर्बिटल विद सेम स्पिन इंस्टेड ऑफ सेम ऑर्बिटल विद अपोजिट स्पिन. अगर आपके पास किसी भी दो इलेक्ट्रॉन्स को फिल करने के लिए डीजनरेट ऑर्बिटल्स अवेलेबल हैं, मीन के सेम एनर्जी ऑर्बिटल्स अवेलेबल हैं, तो इलेक्ट्रॉन सेपरेट ऑर्बिटल में रहेंगे विद सेम स्पिन. यहाँ भी आप देख सकते हैं इलेक्ट्रॉन सेपरेट ऑर्बिटल्स में रहेंगे विद सेम स्पिन. ऐसा नहीं है कि आप इसको जो है वो इस तरह लिख दें. ओके,
So first they occupy the सेपरेट ऑर्बिटल विद सेम स्पिन. अगर उसके बाद कोई एडिशनल इलेक्ट्रॉन आएगा तो फिर उसकी स्पिन जो है वो अपोजिट होगी और वो एक ऑर्बिटल में ये रहेगा. सो दिस इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन डिफरेंट ऑर्बिटल्स अराउंड द न्यूक्लियस एंड दिस डिस्ट्रीब्यूशन इज अकॉर्डिंग टू एनर्जी लेवल के सबसे पहले इलेक्ट्रॉन्स लोएस्ट एनर्जी ऑर्बिटल में जाएंगे एंड देन हायर एनर्जी ऑर्बिटल में जाएंगे और फिर हाईएस्ट एनर्जी ऑर्बिटल्स में जाएंगे. और एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल्स जितना उसमें डिस्टेंस जो है वो न्यूक्लियस से वो ज़्यादा होगा उतना ही वो हाई एनर्जी ऑर्बिटल है. और दूसरा नोड्स इन एन ऑर्बिटल डिटरमिन्स द एनर्जी ऑफ दैट ऑर्बिटल्स. ग्रेटर इज द वैल्यू ऑफ नोड्स इन एन ऑर्बिटल्स हायर विल बी द एनर्जी ऑफ That orbital. So this is carbon. मैंने यहाँ p orbital तक show किया है, 2p orbital तक. Because इन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, अगर आप ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की बॉन्डिंग की बात करें तो वो जो है वो कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं और उसमें 2p ऑर्बिटल्स हैं. जितने भी आपके पास फंक्शनल ग्रुप्स हैं, आप जो है वो अल्केन, अल्कीन, अल्काइन, एरोमेटिक कंपाउंड्स, आपके पास अल्कोहल्स, आपके पास फिनोल्स, कार्बोक्सिक एसिड, आर एल्डिहाइड्स, आर कीटोन्स, आर ईथर्स, इन सब में ये 2p ऑर्बिटल्स तक जो है वो इन्वॉल्व होते हैं इन केस ऑफ बॉन्डिंग. लेकिन जो है वो जो d ऑर्बिटल है या हायर, जैसे क्लोरीन है या ब्रोमीन है या सल्फर है या फास्फोरस है, कुछ कंपाउंड्स ऐसे भी हैं जिनमें ये एलिमेंट्स भी हैं और वहां डी ऑर्बिटल इन्वॉल्व होगा. आई विल एक्सप्लेन दीज आल्सो. सो दिस इज ऑल अबाउट द एटॉमिक ऑर्बिटल्स विच आर इन्वॉल्व इन द फॉर्मेशन ऑफ कोवलेंट बॉन्ड्स. सो इन माई अपकमिंग लेक्चर आई विल डिस्कस द मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स के किस तरह एटॉमिक ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग से मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनते हैं या किस तरह जो है वो इलेक्ट्रॉन शेयर करके कोवलेंट कंपाउंड्स या ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है वो सिंथेसाइज कर रहे होते हैं. तो फॉर्मेशन ऑफ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स आई विल डिस्कस इन माय अपकमिंग लेक्चर एंड देन ऑर्बिटल हाइब्रिडाइजेशन विल आल्सो बी डिस्कस्ड इन माय अपकमिंग लेक्चर. थैंक यू वेरी मच.